हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। आज का हमारा टॉपिक है HCL ME L55 लैपटॉप की रैम को कैसे निकालें। सबसे पहले बैटरी को निकाल ले। तो चलिए अभी रैम को निकालते हैं। रैम को निकालने के लिए 1, 2, 3 स्क्रू निकालने होंगे। तो चलिए स्क्रू को निकालते हैं। दूसरा स्क्रू को निकाले। अभी यहाँ से हाथ से या स्क्रू ड्राइवर से कवर को निकालें। देखिए इस तरह से। स्क्रू निकालने के बाद कवर को ज़्यादा मत खींचे, क्योंकि फैन की पावर केबल मदरबोर्ड से कनेक्ट होती है, इसलिए ठीक तरह से निकालें उसे। दिख नहीं रही। देखिए इसे ठीक तरह से निकालें। देखिए यह होती है पावर केबल। देखिए अभी हमें रैम को निकालना है। देखिए यहाँ पे 2 लॉक है, उसे अपोजिट साइड पर प्रेस करें और रैम को निकाल लें। देखिए अपोजिट साइड पर प्रेस करें और रैम को बाहर निकालें। देखिए इसी तरह से हम HCL ME L55 लैपटॉप की रैम को निकाल सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।